Good morning to all. Attention. Look on the board. Come on the board. By आई ब्रेन सबसे दिमाग से दिल दिमाग से बोर्ड पे आई। कोशिश कीजिए क्लास में याद हो जाए। तो प्यारे बच्चों, आज हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बहुत मजेदार। आपने सुना होगा थर्ड आई, तीसरी आंख। नहीं सुना? ऑटोमेटिक स्विच, अपने ऑफ अपने ऑन। सुना? नहीं। ऑटोमेटिक डोर, आप दरवाजे के पास गए, खुल गया, अंदर गए, अपने आप बंद। पूर्णिया में भी ऐसा है एक जगह, मॉल में है ना, वी मार्ट के बगल वाला जो मॉल है। तो आप जाएंगे गेट पे, अपने आप गेट खुल जाता है, फिर अंदर जाए, अपने आप बंद हो जाएगा। फायर अलार्म, फायर अलार्म इंडस्ट्रीज सब में लगाए जाते हैं। फायर अलार्म, आग लगी तो वो अलार्म बजने लगता है। फायर अलार्म। बैंक गए होंगे ना, वहां देखे होंगे रुपया पैसा काउंटिंग मशीन होता है, ऑटोमेटिक काउंटिंग मशीन। रुपया डाल दिया, अपने आप गिन देगा कितना रुपया है। ये सब पढ़ेंगे आप, ये कैसे काम करता है। फिल्म देखे हैं आप लोग? उसमें देखे होंगे पीछे से लाइट डाला जाता है। क्या डाला जाता है? लाइट डालने के बाद ही पिक्चर शुरू होता है। ये कैसे होता है? बड़े शहरों में जाएंगे तो दिन होगा ना, अपने आप सब स्ट्रीट लाइट जो है बंद हो जाता है, और शाम हुआ अपने आप चालू। सूरज ऑफ, लाइट ऑन। सूरज ऑन हुआ, लाइट ऑफ। तो ऑटोमेटिक स्विच लगे होते हैं। ये सब फिजिक्स का ही देन है। आजकल बायोमेट्रिक मशीन लग गए हैं सब जगह अटेंडेंस में। उसमें भी आपको ये जो आज का हमारा जो टॉपिक है, फोटो सेल, ये सारे जो डिवाइसेस मैंने कहा, फायर अलार्म, ऑटोमेटिक डोर, ऑटोमेटिक काउंटिंग मशीन्स, ऑटोमेटिक स्विच, फिल्म, बायोमेट्रिक मशीन, फायर अलार्म, इन सब में फोटो सेल लगे होते हैं। फोटो इमिसिव सेल भी इसका, इलेक्ट्रॉन या इमिट होता है, इसको दूसरा नाम आप फोटो इमिसिव सेल भी कह सकते हैं। क्या है? तो नाम से पता चल रहा है। सेल का काम बताया था मैंने कि ये सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिक करंट। फोटो सेल, फोटो मीन्स लाइट, प्रकाश। एक ऐसा सेल जो लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदल दे, विच कन्वर्ट लाइट एनर्जी इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी, जस्ट लाइक सोलर सेल कह सकते हैं। सोलर सेल का भी यही काम होता है। यही अंतर है कि वहां सेमीकंडक्टर्स लगे होते हैं और यहाँ मेटल लगे हुए हैं, मेटल प्लेट्स यूज कर रहे हैं। तो फोटो सेल आज का हमारा बड़ा मजेदार टॉपिक है। ये कैसे किस तरह से बनाएंगे आप फोटो सेल, वो आप देखेंगे। सबसे पहले डेफिनेशन नाम से पता चल रहा है, फोटो मीन्स लाइट, और सेल क्या करता है? करंट देता है। तो एक ऐसा सेल, एक ऐसा डिवाइस जो लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदल दे, विच कन्वर्ट लाइट एनर्जी इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी, उसी का नाम होगा फोटो सेल, फोटो इमिसिव सेल भी इसको आप कह सकते हैं। अब देखो इसका प्रिंसिपल क्या है, सिद्धांत क्या है। आपने पढ़ा था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, कई दिन से हम यही आपको पढ़ा रहा हूं, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, कि जब मेटल सरफेस पर लाइट वेव्स डालते हैं तो वहां से इलेक्ट्रॉन निकलने लगते हैं, इसी इलेक्ट्रॉन के कारण आपको इलेक्ट्रिक करंट प्राप्त होता है। यही इसका प्रिंसिपल है। फोटो सेल इज बेस्ड
अपॉन फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। इसके जो मेन पार्ट्स क्या क्या हैं, इसमें एक सेमी सिलेंड्रिकल कैथोड, एक पतला तार एज एनोड, एक ग्लास बल्ब, वायर, स्विच सेल लगा सकते हैं। ये फिगर आपको दिखाया जा रहा है, इट इज द फोटो सेल का ये फिगर है। मैंने एक सिंपल सा फिगर आपको बनाया है। एक ये ग्लास बल्ब है, ये सेमी सिलिंड्रिकल कैथोड है, ये बहुत पतला तार का एक एनोड बनाया जाता है, और इसको आप वायर से, स्विच से, सेल से आप जोड़ सकते हैं। अब करना क्या है, बस ये पतला इसलिए बनाया गया है कि ज्यादा से ज्यादा लाइट कैथोड तक आ सके। अगर मोटा एनोड कर देंगे तो लाइट को ये रोक देगा, इसलिए बहुत पतला तार लिया जाता है एज एनोड। इस कैथोड किसको कहते हैं, जिसको निगेटिव पोल से जोड़ा जाए, एनोड जिसको आप पॉजिटिव पोल से जोड़ते हैं। बस इस पे लाइट डालेंगे, इलेक्ट्रॉन निकलेगा और करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगा। जैसे लाइट फॉल होगा कैथोड पर, वैसे ही वहां से इलेक्ट्रॉन निकलेगा और इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस होना शुरू हो जाएगा। क्या करना है, सिर्फ इस पे लाइट डाल, जैसे भी लाइट पड़े। इसको एज ए थर्ड आई भी कहा जाता है, इलेक्ट्रिक आई। दो आंख आपके पास है, तीसरी आंख ये लगा सकते हैं। कहाँ लगाते हैं लोग, जनरली तिजोरी में लगाते हैं। जैसे ही चोर जो टॉर्च डाला, टॉर्च से क्या निकला, लाइट निकल रहा है, तो लाइट जैसे ही फॉल करेगा करंट फ्लो होने लगेगा, जिससे इलेक्ट्रिक सर्किट कंप्लीट हो जाएगा और अलार्म बजना शुरू हो जाएगा। ये तीसरी आंख का काम किया, इसका क्या, तीसरी आंख का ये काम कर रहा है, इसलिए इसको एज ए थर्ड आई या इलेक्ट्रिक आई कहते हैं। समझ रहे हो, इसको तिजोरी में लगा देना है। जैसे ही खोलने के लिए तो लाइट तो चाहिए ना, जैसे ही लाइट इस पे डाला जाएगा इलेक्ट्रॉन निकलेगा, करंट फ्लो हो जाएगा, इलेक्ट्रिक सर्किट कंप्लीट हो गया और अलार्म बजना शुरू हो जाएगा। तो आप चौकस हो जाएंगे, कुछ गड़बड़ है। फायर अलार्म, इंडस्ट्री सब में कहीं अगर आग लग गया तो उसके लिए फायर अलार्म, आग से क्या होगा, लाइट प्रोड्यूस होगा और जैसे ही लाइट फॉल करेगा सर्किट कंप्लीट होगा और अलार्म बजना शुरू हो जाएगा। खास की जो कोल इंडस्ट्रीज है, इसमें इस तरह के अलार्म बहुत ज्यादा लगाए जाते हैं, क्योंकि वहां पे बहुत ज्यादा इस तरह की घटना होती है। ऑटोमेटिक स्विच, मैंने कहा ना कि बड़े शहरों में स्ट्रीट लाइट्स जो होते हैं उसमें ऑटोमेटिक स्विच लगे होते हैं, उसमें फोटो सेल ही लगा रहता है। लाइट है, जैसे ही सूरज निकला, सूरज की लाइट निकला और स्विच अपने आप ऑफ हो गया, फिर ऑफ हुआ तो दिन में भी जल जाता है, जगह बादल छाया तो दिन में भी जल गया ये। ऑटोमेटिक काउंटिंग मशीन, ऑटोमेटिक, इन सब में क्या लगे रहते हैं, फोटो सेल लगे होते हैं। इन ऑटोमेटिक डोर्स, दरवाजे पे गए अपने आप खुल गया, इन सब में क्या लगे रहते हैं, फोटो सेल। इन फिल्म में देखे होंगे लाइट का फोकस डाला जाता है, तभी जाकर आपका फिल्म शुरू हो पाता है। वो लाइट डालने से क्या होता है, इलेक्ट्रॉन वहां पे इमिट होने लगता है और करंट प्रोड्यूस होता है, जिससे सर्किट कंप्लीट हो जाता है। काउंटिंग मशीन में लाइट जो होता है ना, लाइट के कारण क्या होता है, सर्किट कंप्लीट हो जाता है, स्विच ऑन होता है और वो फिर करंट के कारण वो काउंटिंग करना शुरू कर देता है, इलेक्ट्रिक करंट के कारण। वहां पे जैसे डालते हैं, स्विच ऑन करते हैं तो वहां पे लाइट का अरेंजमेंट होता है, लाइट पड़ना शुरू होता है। अब ये डी ब्रॉगली वेव थ्योरी, इसको मैटर वेव भी कहते हैं। मैटर वेव का खोज किसने किया, बोलो, डी ब्रॉगली। बहुत बड़ा काम किया डी ब्रॉगली ने, बहुत फेमस, बहुत इंपॉर्टेंट। डी ब्रॉगली वेव थ्योरी फिजिक्स केमिस्ट्री दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट। मॉडर्न फिजिक्स तो टोटल इंपॉर्टेंट ही है, इसमें क्या लिखूंगा इंपॉर्टेंट, मैटर वेव या डी ब्रॉगली वेव थ्योरी। डी ब्रॉगली ने क्या कहा कि ईच एंड एवरी ऑब्जेक्ट इन मोशन प्रोड्यूस वेव। कोई भी ऑब्जेक्ट अगर मोशन में होगा तो वह वेव प्रोड्यूस करेगा, उसी वेव का नाम मैटर वेव। कोई भी ऑब्जेक्ट इसमें आ जाए मोशन में तो वो क्या करेगा, वेव प्रोड्यूस करेगा। ईच एंड एवरी ऑब्जेक्ट इन मोशन प्रोड्यूस्ड वेव।
और इलेक्ट्रॉन, मैंने वो इलेक्ट्रॉन के बारे में बता रहा था कि इलेक्ट्रॉन्स हमेशा किसमें होते हैं, ऑर्बिट में घूमते रहते हैं। तो उसमें इलेक्ट्रॉन के अंदर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन भी वेव प्रोड्यूस करता है, इलेक्ट्रॉन वेव प्रोड्यूस करता है। और इन्होंने एक रिलेशन इस्टैब्लिश किया वेव नेचर और पार्टिकल नेचर के बीच, वेव नेचर और पार्टिकल। इलेक्ट्रॉन पार्टिकल भी है और वेव भी शो कर रहा है। जब पार्टिकल है, मोशन में है, तो उसके अंदर मोमेंटम होगा, संवेग होगा, मोमेंटम, मास इनटू वेलोसिटी को क्या कहते हैं आप, मोमेंटम कहते हैं। तो डी ब्रॉगली के अनुसार जो मैटर वेव्स होते हैं उनका जो वेवलेंथ होता है वो उसके मोमेंटम पे डिपेंड करता है। जितना ज्यादा हाई मोमेंटम होगा उतना कम वेवलेंथ होगा। वेवलेंथ इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द मोमेंटम। वेवलेंथ इज मेन लॉ, ये है डी ब्रॉगली वेव थ्योरी का मेन जो हाइपोथेसिस निकला, मेन जो रीजन निकला वो क्या है, द वेवलेंथ ऑफ मैटर वेव is inversely proportional to the its momentum. Wavelength denoted by lambda डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं है, इनवर्सली, क्योंकि बाई करके लिखे हैं, ये प्रोपोर्शनल का साइन है। इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द पी। पी फोर क्या होता है, मोमेंटम, पी फोर मोमेंटम। एच फोर प्लैंक्स कांस्टेंट, प्लैंक्स कांस्टेंट का मान तो आपको याद हो चुका होगा, मैं बार बार याद कराता हूँ, 6 तो बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, लैम्डा बराबर एच बाई पी। इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है, ऑब्जेक्टिव में भी हर साल लगभग दिखता है ये क्वेश्चन, लैम्डा बराबर एच बाई पी। इसको आप एच बाई एम भी लिख सकते हैं, क्यों, पी का फॉर्मूला एम बी। अगर लाइट वेलोसिटी है तो एम सी लिख सकते हैं। कोई ऑब्जेक्ट लाइट की वेलोसिटी को सी से डिनोट किया जाता है। इसका प्रूफ बड़ी आसानी से प्रूफ भी इसका मिल जाता है। आपने पढ़ा था कि फोटोन के अंदर जो एनर्जी होती है वो एच न्यू होती है, जिसका न्यू का फॉर्मूला है सी बाई लैम्डा था। और आइंस्टाइंस का मास एनर्जी रिलेशन ई बराबर होता है एम सी स्क्वायर। दोनों ही एनर्जी है, दोनों को इक्वेट करें, एक सी यहां से आप कट कर दें तो एच बाई लैम्डा एम इंटू सी, m into c, mass into velocity, that is momentum, m into c, that is p। पीछे कहां देख रहे हैं, जब यहां देखिए ना, अभी प्रूफ कर रहे हैं, आप इधर उधर देख रहे हैं। फिर से प्रूफ देखिए, ये एनर्जी इन फोटोन हम लोगों ने पढ़ा था एच न्यू को c बाई लैम्डा, फिर e का फॉर्मूला एम सी स्क्वायर, एच सी बाई लैम्डा बराबर एम सी स्क्वायर, एक सी कैंसिल, h बाई लैम्डा बराबर एम सी को p बोलेंगे तो p बराबर आ गया h बाई लैम्डा निकाला h बाई p। लैम्डा और p में क्या रिलेशन है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल का है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। लैम्डा बराबर यहाँ h बाई p अगर लिखते हैं तो इसको दूसरे फॉर्म में भी यही तो प्रूफ करना था, प्रूफ तो यही हो गया हमारा। देखिए एक और फॉर्मूला मैं दिखा रहा हूं यहाँ पे, प्रूफ में या 3-4 लाइन में प्रूफ हो रहा है, ज्यादा कुछ है नहीं। एक बार फिर से देखिए प्रूफ, एनर्जी इन फोटोन का फॉर्मूला बैठाइए, एच न्यू को सी बाई लैम्डा निकालिए, और आइंस्टाइंस का मास एनर्जी रिलेशन ई बराबर एम सी स्क्वायर, दोनों को बराबर कीजिए, एच सी बाई लैम्डा बराबर एम सी स्क्वायर, एक सी कैंसिल तो बचा एम इंटू सी, मास इंटू वेलोसिटी, दैट इज मोमेंटम डिनोटेड बाई पी। पी फॉर यहाँ पे क्या है, मोमेंटम। तो पी बराबर एच बाई लैम्डा, पी बराबर एच बाई लैम्डा, लैम्डा बराबर क्या होगा, एच बाई पी। अब एच हटा दें, कांस्टेंट हट गया, इक्वल हट गया, तो यहाँ प्रोपोर्शनल का साइन आया। इस तरह से वेवलेंथ इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द मोमेंटम। तो बड़ी आसानी से डी ब्रॉगली वेव थ्योरी का जो इक्वेशन था वो आ गया, प्रूफ हो गया। डी ब्रॉगली के लिए वेवलेंथ इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द मोमेंटम। अब इससे ऑब्जेक्टिव क्या पूछे जाते हैं, एक पूछे जाते हैं कि वेवलेंथ मोमेंटम के बढ़ने से बढ़ेगा या घटेगा, क्या होगा, मास के बढ़ने से वेवलेंथ क्या होगा, वेवलेंथ ज्यादा इलेक्ट्रॉन का होगा या प्रोटॉन का, यूसुफ किसका ज्यादा वेवलेंथ होगा, इलेक्ट्रॉन का या प्रोटॉन का? ज्यादा हल्का कौन है, इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन?
इलेक्ट्रॉन का मास क्या था 9.10 टू द पावर -31 और इसमें क्या 1.66 प्रोटॉन में 10 टू द पावर -27। तो मास ज्यादा भारी किसका है? प्रोटॉन का। प्रोटॉन का मास ज्यादा है, मास ज्यादा होगा वेवलेंथ कम होगा। तो वेवलेंथ ज्यादा किसका होगा? इलेक्ट्रॉन का। वेवलेंथ ज्यादा इलेक्ट्रॉन का होगा। स्पीड बढ़ने से क्या होगा? वेवलेंथ बढ़ेगा या घटेगा? स्पीड के भी क्या देख रहे हो? इनवर्सली ना, एम बी दोनों नीचे ही है। वेलोसिटी जितना ज्यादा तेज होगा ना, ऑब्जेक्ट जितना ज्यादा तेज चलेगा वेवलेंथ उतना कम होगा, और वेवलेंथ कम होगा तो फ्रीक्वेंसी हाई होगा। फ्रीक्वेंसी हाई होगा तो जितना ज्यादा स्पीड होगा उतना ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगा, वेवलेंथ उतना कम होगा। वेवलेंथ कम, फ्रीक्वेंसी ज्यादा। फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ में क्या रिलेशन है? इनवर्सली प्रोपोर्शनल। तरह छापो, तुम खड़ी हो, खड़ी हो। अब बताओ न्यूट्रॉन और प्रोटॉन में किसका ज्यादा होगा वेवलेंथ अगर स्पीड दोनों का सेम हो? गलत जवाब, ये ना छापती हो तुम। ज्यादा तीनों में कौन ज्यादा वेट है? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन में सबसे ज्यादा वेट किसका है? न्यूट्रॉन का जी। गजब, सब लिखाया गया है आप लोगों को। 1.67 हो जाता है वहां पे। तीनों में हेवीएस्ट कौन है? न्यूट्रॉन है। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन में तीनों में सबसे ज्यादा हेवी कौन है? न्यूट्रॉन है। तो मास बढ़ने से फ्रीक्वेंसी क्या होगा? मास बढ़ने से फ्रीक्वेंसी क्या होगा? बढ़ेगा या घटेगा? क्या होगा? मास बढ़ने से वेवलेंथ, और फ्रीक्वेंसी और वेलोसिटी बढ़ाने से, मोमेंटम बढ़ाने से। अरे सेम ही बात है ना। मोमेंटम क्या किसके? इसी दोनों का प्रोडक्ट है। इनवर्सली मेन तो मोमेंटम ही पढ़े आप। इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द मोमेंटम, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द मोमेंटम। मोमेंटम बढ़ेगा, वेवलेंथ क्या होगा? और फ्रीक्वेंसी। इस तरह के ऑब्जेक्टिव में तो गड़बड़ नहीं हो करेंगे आप लोग। बैठ जाइए। एक रिलेशन वेवलेंथ और काइनेटिक एनर्जी के बीच चाहिए, वेवलेंथ और वोल्टेज के बीच चाहिए। ये जो वोल्टेज हम लोग लगा रहे हैं इनके बीच रिलेशन चाहिए। न्यूमेरिकल्स में, ऑब्जेक्टिव में इस तरह के रिलेशंस पूछे जाते हैं। तो मोमेंटम और काइनेटिक एनर्जी के बीच रिलेशन होता है, आप 11th में पढ़े हैं, P बराबर √2m के। P बराबर मोमेंटम बराबर √2m के। P बराबर √2m के। P बराबर √2m के। तो H रहा, P की जगह ये पुट कर दें। यहां से भी एक रिलेशन ये भी कर सकती हो कि लैम्डा और काइनेटिक एनर्जी में इनवर्सली प्रोपोर्शनल का रिलेशन है। इनवर्सली प्रोपोर्शनल, स्क्वायर रूट ऑफ द काइनेटिक एनर्जी। अब देखो काइनेटिक एनर्जी को आप E इंटू वी लिख सकते हो। कल भी हम लोगों ने इस तरह का किया था स्टॉपिंग पोटेंशियल में, E इंटू वहां V नॉट किया था काइनेटिक एनर्जी को, या सिर्फ E इंटू वी करते हैं। E इज द चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन एंड V इज द वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो अब नॉट V इज वेलोसिटी, V इज पोटेंशियल डिफरेंस, V इज पोटेंशियल डिफरेंस, वोल्टेज। यहाँ V वेलोसिटी ना समझे, E इंटू वी में V क्या है आपका? पोटेंशियल डिफरेंस है। E क्या है? चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन। H इज प्लैंक्स कांस्टेंट, M इज द मास। अब इस फॉर्मूले से आपको निकाला वेवलेंथ, डी ब्रॉगली वेवलेंथ। यहाँ पे क्वेश्चन है, कैलकुलेट डी ब्रॉगली वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन एट 100 वोल्ट इन एंगस्ट्रम। आंसर किस में चाहिए? एंगस्ट्रम में चाहिए। ये V क्या है? वोल्टेज है ना। तो वोल्टेज कितना दिया हुआ? 100 वोल्ट। H मान आपको पता है, प्लैंक्स कांस्टेंट का मान। M इज द मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, E इज द चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन। टोटल मान मालूम है, और निकालना क्या है? वेवलेंथ। ठीक है ना। वेवलेंथ निकाल के आंसर कहां डालिएगा? आप आज वीडियो अपलोड कर रहे हैं वहां पे डाल दीजिएगा, यूट्यूब के कमेंट बॉक्स। ठीक है ना। अगर मोबाइल चलाते हैं तो छू लिए एक को बार तो दिन भर में। ठीक है दोस्तों, आज इतना ही है। धन्यवाद।